नमस्कार दर्शक बंधु। पृथ्वी रक्षा और जन कल्याण पाई भगवान विष्णु का भली महादेव मध्य बहुत अवतार नहीं। भगवान शिव नहीं अवतार मध्यरु गोटे अटे बतुक अवतार। बतुक अर्थ छोट छुआ। तेबे काहींकि भगवान शिव को छोट छुआर अवतार नेबाको पड़िला, चलंतु जानिबा आजिर एही भिडियो रे। कथा अनुसार पार्वती पुत्री अशोक सुंदरी निजर बाल्य अवस्था ही हुंड नामक असुर को अभिशाप देथिले जे तांकर मृत्यु तांकर हेबाकु जाउथवा स्वामी नगुस का हाथ रे हेबो। तेणु हुंड बाल्य अवस्थारु ही नगुस और अशोक सुंदरी को मारिबा को चेष्टा कले। एही कथा जानिबा परे अशोक सुंदरी माता पार्वती को एही कथा कहिले। माता पार्वती एही कथा जानी बहुत क्रोधित हेले और कहिले हुंड राक्षसर एते साहस, से नगुस और मो झील को हत्या करने को चाहूँगी। माँ पार्वती एते क्रोधित हो गले जे से माँ काली रूप धारण कले और तांको क्रोध बढ़िबा को लागिला। हाथ खंडा धरी माता हुंड राक्षसर वध करने को बाहरिले। किंतु माता जदि हुंड राक्षसर वध कर दे थांते तेबे सारा प्रकृति विपरीत हो जाइथांता, कारण हुंड राक्षसर वध नगुस का हाथ रे ही हेबार थिला। तेणु माता काली को अटकाइबा बहुत जरूरी थिला। किंतु तांको क्रोध को किए अटकाइबो? माता को सामना को जीवाको काहारी मध्य साहस नथिला। सबु देवी देवता यही कथा जाई भगवान विष्णु को कहिले। विष्णु कहिले माँ पार्वती जेबे भी काली रूप धारण करती तांको अटकाइबा बहुत कष्ट होइथाए। तांको जदि केही अटकाई पारंती से हेले स्वयं महादेव। तेणु समस्ते मिसी महादेव पाखक गले। महादेव ध्यान रे थिले। सबु देवी देवता को देखी से पचारिले कौन हैला, समस्ते मो पाखक काहेकि आसीच, कौन होइछि? नारद कहिले हुंड राक्षस को जना पड़ जाइछि जे ताहार वध आपणक जामाता नगुस का हाथ रे हेबो। तेणु से तांको मारिबा को चाहूँची। एही कथा माता पार्वती जानिबा परे क्रोधित हो गले और माँ काली रूप धारण करिछंती। से जदि क्रोधित होई हुंड राक्षसर वध करिदेबे तेबे ताहा प्रकृतिर विपरीत होइजिबो। सबु शुणी महादेव समस्त को आश्वासन दे कहिले एथिपई मते काली सामना को जीवापाई पड़िबो। महादेव माता काली सामना को गले। माँ काली महादेव को देखी निजर आकार बढ़ाई देले। महादेव मध्य निजर आकार बढ़ाई देले और माँ काली को अटकाइबा को चेष्टा कले। महादेव कहिले तुमे जदि हुंड राक्षसर वध करदब तेबे तुम पुत्रीर अभिशाप मिथ्यार परिणत होइजिब। दयाकरी शांत हो जाओ, नहेले एही संसार नष्ट होइजिब। माँ काली किंतु महादेव कथा को शुणी नथिले। से आहुरी क्रोधित होई आगको बढ़िले। किछि समय परे जणे छोट बालकर कांदिबार शब्द शुणागला। एही बालक केही नुहे बरं स्वयं महादेवंकर बाल्य रूप थिला। महादेव कांदिबा को लागिले। तांको कांदिबा बंद हो नथिला। जणे छुआर कांद शुणी माँ काली अटकी गले। एते समय छुआटी कांदुथिबार देखी माँ काली छुआटी पाखक गले और तांको उठाई निज कोଳରେ धरिले। किंतु छुआटीर कांद तथापि बंद हो नथाए। काले छुआटी तांकर एते भयंकर रूप देखि कांदुथिबो ताहा भाबी माता निजर प्रकृत रूप धारण कले। एहा देखी बालकर कांद चुप होइगला। किछि समय परे प्रभु विष्णु और नारद सेठारे पहुँचिले। विष्णु माता पार्वती को कहिले माता ध्यानर सह देखंतु एही छोट छुआ जणक आउ केही नुहंती बरं स्वयं महादेव अटंती। आपणक राग को शांत करने महादेव एही छोट छुआर रूप धारण करिछंती। तेणु एहा प्रमाणित होइगला जे अत्यंत क्रोध को प्रेम भाव ही शांत करिहेबो। महादेवंकर एही बाल्य रूप को बतुक अवतार रूप रे जणाजिबो और भक्तगण एहाको क्षेत्रपाल नाम रे पूजा करिवे। एही प्रकार महादेव क्षेत्रपाल नाम रे मध्य पूजा पाती। तेबे दर्शक बंधु, कौन आपनको महादेवंकर एही बाल्य रूप विषय रे पूर्वरु जणा थिला तळे मते कमेंट करे निश्चित कहंतु। और हाँ, कमेंट रे ओम नमः शिवाय लिखिबा को जमा भी भूलिबेनी। और जदि आपनको आजिर वीडियोटी भल लागि थाए तेबे वीडियोटी को लाइक और शेयर करंतु। और चैनल ले जदि नुआ अछंती चैनल टी को सब्सक्राइब करंतु। जय जगन्नाथ।